औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम खांसी, इसके असबाब, इसकी अलामात और इक़साम के साथ साथ मैं आपको चंद बेहतरीन होम रेमेडीज़ भी बताऊंगा जो कि खांसी की इक़साम के हवाले से बेहद मुफीद साबित होती हैं। इसमें मैं इन होम रेमेडीज़ के अज्ज़ा, इनके बनाने का तरीका और तरीका इस्तेमाल भी सिखाऊंगा। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफ़ाइड तबीब हूं और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम लियाकत भाई। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, खांसी कोई मर्ज़ नहीं है बल्कि एक अलामत है जो कि फेफड़ों की हवाई नालियों में किसी मादे के रुक जाने की वजह से और फेफड़ों की हवाई नालियों को सोजिशनाक कर देने के नतीजे में पैदा होती है। खांसी नौजवानों को भी होती है, बूढ़ों को भी होती है और बच्चों को भी होती है और बहुत ज़्यादा तंग करती है। ठीक है, अगर समझकर आप चलेंगे तो हर किस्म की खांसी का इलाज आपके किचन में मौजूद है। बस बात इतनी सी है कि आप खांसी की अलामात को समझें और उसी अलामात के अकॉर्डिंग अपने किचन में मौजूद चीज़ को इस्तेमाल कर लें। अल्लाह ताला करम फरमाएगा। जब आप शुतर बेमहार की तरह चलेंगे, अलामात नहीं सुनेंगे, असबाब नहीं सुनेंगे और सिर्फ नुस्खा पूछेंगे तो फिर किचन क्या सोने का कुश्ता भी आपको फ़ायदा नहीं देगा। ठीक है। अच्छा, फेफड़े एक मुरक्कब उज़्व में, इसमें आसाब भी पाए जाते हैं। आसाब की ग़िज़ा बलगम है, खिलत बलगम है। इसी तरह फेफड़ों में उज़लात भी पाए जाते हैं और उज़लात की ग़िज़ा खिलत सौदा है। इसी तरह फेफड़ों में एपिथेलियल टिश्यू यानी ग्लैंड्स भी पाए जाते हैं और ग्लैंड्स की ग़िज़ा खिलत सफ़रा है। ठीक है, तो इनके बिगाड़ से खांसी पैदा होती है। तो खांसी की कुल 3 इक़साम है। नंबर 1 बलगमी खांसी, नंबर 2 खुश्क खांसी और नंबर 3 गर्मी की ज़्यादती की वजह से होने वाली खांसी यानी गर्म खांसी। तो हम शुरू करते हैं बलगमी खांसी से। अगर कोई शख्स जिसका मिजाज बलगमी हो या वो फिर बलगमी ग़िज़ाएँ मिसाल के तौर पर दूध हो गया, चावल हो गया, मक्खन हो गया, बलाई हो गई, असाबी सब्ज़ियाँ हो गई और जूसेस हो गए, इनको ज़्यादा इस्तेमाल करेगा तो फेफड़ों की हवाई नालियों के जो आसाब हैं वो सोजिशनाक हो जाएंगे और बलगमी खांसी हो जाएगी। ये इसके असबाब हो गए। इसकी अलामात को देखें तो बलगमी खांसी होती है, बार बार खांसी होती है और बलगम बहुत ज़्यादा खारिज होती है, ब्लड प्रेशर इंतहाई लो हो जाता है, पेशाब ज़्यादा आता है, रंगत में सफ़ेद होता है और ऐसे लोग खांसी की वजह से फिर रात को सो भी नहीं सकते, उनकी नींद भी शदीद मुतासर होती है। ठीक है, अब इस खांसी के लिए आप होम रेमेडी नोट कर लें, बनाएं, इस्तेमाल करें। इसमें पहले नंबर पर आपने लेना है लौंग। ठीक है, लौंग आपने 2 अदद लेने हैं, दारचीनी 2 ग्राम लेनी है, खिशखाश आपने लेना है 2 ग्राम और मुनक्का या सोगी ये आपने लेने हैं 10 दाने। ठीक है, 1.5 कप पानी में इस मुरक्कब को इतना उबालें कि पानी जो है वो 1 कप रह जाए। अब इसको पुन छान कर सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें तो ये जो बलगमी खांसी होती है ये ठीक हो जाएगी। अच्छा, छोटे बच्चों के लिए आप ये मुरक्कब बना लें कि लीमू जो है उसका रस ले लें। ठीक है, ये होना चाहिए 10 ग्राम यानी 10 ml लीमू का रस और 90 ml ले लें आप शहद। ठीक है, तो लीमू के रस को शहद में मिला लें और 20 कतरे 2 साल से 5 साल तक के बच्चों को जिनको बलगमी खांसी है उनको आप दे सकते हैं। अच्छा, तीसरा मुरक्कब भी बच्चों के लिए नोट कर लें कि शहद आप ले लें 90 ml और मग़ज़ जायफल आप ले लें 10 ग्राम। ठीक है, मग़ज़ जायफल इंतहाई बारीक पीस लीजिए, उसको शहद में मिला लीजिए, आपकी बेहतरीन होम रेमेडी तैयार है। ठीक है, तो 1 से 2 रत्ती 2 साल से लेके 5 साल तक के बच्चों के लिए आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो ये इलाज हो गया बलगमी खांसी का। अब हम
खुश्क खांसी का जायज़ा लेते हैं। खुश्क खांसी फेफड़ों के उज़लाती पर्दों के वरमनाक सोजिशनाक होने से हुआ करती है, और इसमें वो लोग गिरफ़्तार होते हैं जो खुश्क ग़िज़ाएँ, मिसाल के तौर पर फ़ास्ट फ़ूड, कोला मशरूबात, बिरयानी, गोश्त, मछली, चने की दाल, चने और तुर्श फल, जिनसी क़ुव्वत की अद्वियात, हाई क्लास एंटीबायोटिक, ठीक है, और इसके साथ साथ दाफ़े दर्द अद्वियात, और खुश्क माहौल में रहना, शराब नोशी, सिगरेट नोशी वगैरह, ऐसे अहबाब जो है वो इस किस्म की खांसी में मुब्तला होते हैं। अगर इसकी अलामात को देखा जाए तो खुश्क खांसी बार बार होती है। मरीज़ गले से कोई चीज़ निकालने की कोशिश करता है जी कि अगर कोई बलगम आ जाए तो खांसी उसकी रुक जाएगी, लेकिन बलगम खारिज होने का नाम नहीं लेती। ये खांसी बार बार उठती है, दौरों की सूरत में उठती है और रात को ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करती है। ऐसे मरीज़ गैस, कब्ज़ और तेज़ाबियत का शदीद तरीन शिकार होते हैं। अच्छा, अब चलते हैं होम रेमेडीज़ की तरफ। तो चंद बेहतरीन होम रेमेडीज़ नोट कर लें। पहले नंबर पर आपने मग़ज़ बादाम लेना है 100 ग्राम। दूसरे नंबर पर आपने सौंफ लेना है 50 ग्राम। अच्छा, तीसरे नंबर पर आपने जो चीज़ लेनी है वो दाना इलायची, सब्ज़ इलायची के दाने लेने हैं 20 ग्राम, और काली मिर्च लेनी है 10 ग्राम। इन सारी चीज़ों को इंतहाई बारीक पाउडर कर लीजिए और वज़न कर लीजिए। जितना इनका वज़न हो उसके दुगने वज़न की कोज़ा मिश्री मिला लीजिए, ये शक्कर सुर्ख मिला लीजिए। आपकी होम रेमेडी तैयार है। बड़े अफराद के लिए 1 चम्मच यानी 3 ग्राम 1 कप दूध के साथ सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों को 1 से 2 रत्ती तक सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवाएं, ठीक है। यह शहद में मिला के चटवाएं। 2 साल से लेकर 5 साल तक के बच्चों के लिए आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। छोटे बच्चों की खुश्क खांसी के लिए अगर आप होम रेमेडी इस्तेमाल करना चाहें तो वो भी नोट कर लें। शहद आपने लेना है 90 ml, और इसमें अदरक का रस आपने डाल देना है 10 ml। आपकी होम रेमेडी तैयार है जी। 20 कतरे 1 साल से लेकर 5 साल तक के बच्चों को सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवाएं तो इंशाल्लाह उनका हाजमा भी दुरुस्त रहेगा, गैस और कब्ज़ भी दूर रहेगी, जो दूध उलटते हैं वो भी ठीक रहेगा, खुश्क खांसी को भी दूर कर देगा, जो पसली चलती है उसमें भी ये होम रेमेडी बेहद मुफीद साबित होगी। अब हम चलते हैं और तीसरी होम रेमेडी को पढ़ लेते हैं। ये होम रेमेडी जो है फेफड़ों के जो ग्लैंड सिस्टम है, गुद्दी पर्दे हैं, उनमें सोजिश की वजह से हुआ करती हैं। इसके असबाब को देखा जाए तो इसमें वो लोग गिरफ़्तार होते हैं जो गर्म ग़िज़ाएँ कसरत से इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर बकरे का गोश्त हो गया, मुर्गी हो गई, मेथी हो गई, पालक हो गया, साग हो गया, खुश्क मेवाजात में अखरोट हो गया, ठीक है, बादाम हो गई, ठीक है। तो ऐसे लोग क्योंकि उनका जो ग्लैंड सिस्टम है, एपिथेलियल सिस्टम है, जिगर व गुदद के पर्दे हैं, वो सोजिशनाक हो जाते हैं, तो वो इस किस्म की गर्मी का यानी गर्मी की वजह से होने वाली खांसी का शिकार हो जाते हैं, ठीक है। यानी उनके खून में, उनके जिस्म में सफ़रा बढ़ जाता है, गैर तबई हो जाता है। सफ़रा एक खराशदार खिल्त है, तो फेफड़ों की हवाई नालियों में खराश की वजह से, सोजिश की वजह से बार बार खांसी आती है, और बलगम पतली होती है तो वो बाहर निकलने की बजाय अंदर अखराज पाती है। जैसा कि ऐसे लोग शिकायत करते हैं कि हकीम साहब अंदर केरा अंदर गिरता है, बाहर नहीं निकलता, ठीक है। तो ऐसे लोगों को सोजिशी खांसी होती है, ब्लड प्रेशर भी बाज़ औक़ात बढ़ जाता है। तो इस किस्म की खांसी के लिए आप होम रेमेडी नोट कर लें। तो इसके लिए बेहतरीन कहवा आप के पास मौजूद है, मल्तास का कहवा। तो आपने पानी लेना है 1.5 कप, इसमें 5 टिक्की अमलतास की डाल देनी है, 2 ग्राम सना मक्की डालनी है, 3 ग्राम आपने गुले सुर्ख डालना है, 3 ग्राम गुड़ डाल दें और इनको इतना पकाएं कि पानी 1 कप रह जाए। पुन छान कर पी लें, सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों को 1 साल से लेकर 5 साल तक के बच्चों को 1 चम्मच से 2 चम्मच तक आप सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। अगर इससे मोशन लगते हैं बच्चों को तो ये अच्छी बात होती है, उनकी छाती साफ़ हो जाती है। अगर मोशन लगें तो मिकदार खुराक कम कर लें। इसी तरह बड़े अफराद को भी अगर मोशन लगते हैं, कब्ज़ टूटती है तो कुछ अरसे तक इसी मिकदार में देते हैं। अगर आप मोशन से घबरा जाते हैं तो मिकदार खुराक आधी कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह ये जो मसला है, ठीक है, यानी सोजिशी खांसी है, ये दूर हो जाती है।
اچھا، دوسری ہوم ریمیڈی آپ نوٹ کر لیں کہ ملٹھی آپ نے پاؤڈر کر لینا ہے، اور پاؤڈر کر کے وزن کر لینا ہے اس کا. 100 گرام ملٹھی کا پاؤڈر لینا ہے، 100 گرام آپ نے ہلدی لینی ہے، اور 100 گرام آپ نے سونف لینا ہے. تینوں چیزوں کو ملا لیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس مرکب ہو جائے گا. آدھی چمچ چائے والی یعنی 1.5 گرام تازہ پانی کے ساتھ صبح دوپہر شام استعمال کریں تو پھیپھڑوں کے غدی پردوں کی سوزش کی وجہ سے، گرمی کی وجہ سے، حرارت کی زیادتی کی وجہ سے، صفرا کی زیادتی کی وجہ سے جو گلا خراب ہو گیا تھا، جو کھانسی ہو گئی تھی، وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. تو یہ ہوم ریمیڈیز بنائیں، استعمال کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں.